सो मेरा जो ये विंडो बटन है कीबोर्ड का ये काम कर रहा है, देखते हैं आप। और लैपटॉप में वर्किंग हो रहा है। तो मेरा जो ये कीबोर्ड का जो मेरा विंडोज़ बटन है ख़राब हो चुका है, तो मुझे इसको रिपेयर करना पड़ेगा। और साथ में उसका ये बैक बटन है, इसे भी रिपेयर करना है। और साथ में कीबोर्ड आप देखते हैं काफ़ी ज़्यादा धूल जमी पड़ी है, इसको भी हम साफ़ करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो हम इसे कीबोर्ड को रिपेयर भी करते हैं और साफ़ भी करते हैं। हमें क्या क्या चाहिए अपने कीबोर्ड को रिपेयर करने के लिए? एक स्क्रू ड्राइवर, आयरन, एक कैप रिमूवर और कुछ हमें कीज भी चाहिए, जो कि आपके जो भी कीबोर्ड का ब्रांड है, जिसमें मेरा कॉस्मिक बाइट है, मैंने एक कॉस्मिक बाइट की साइड से मंगवाए हैं। तो मुझे कुछ 300 के पड़े हैं, करीबन 20 पीस है इसके अंदर। मैं कुछ पहले यूज़ कर चुका हूँ। और एक पेस्ट, शोल्डर और एक ओल्ड टूथब्रश या फिर आपका कोई ब्रश हो कीबोर्ड को साफ़ करने के लिए। और ये अगर इसकी बड़ी चिमटी की तो हम इसकी यूज़ कर लेंगे। चलिए हम शुरू करते हैं आपके कीबोर्ड को रिपेयर करना। सबसे पहले हम जितने भी इसकी जो की कैप्स हैं हम सबको रिमूव करेंगे। इस की कैप टूल से आपको ये कीबोर्ड के साथ में मिलता हो या फिर आप अमेज़ोन से ऑर्डर कर सकते हैं। सामने का नहीं सस्ता है, प्लास्टिक का सामान ही पूरा। और मेक श्योर आप पहले आपके जो कीबोर्ड की एक फ़ोटो खींच लेना, और जब वापस आपकी की लगाओगे तो मैं फ़ोटो में देख के अच्छे तरीके से की कोई लगा सको। या फिर उल्टी की मत करना, कहीं 1 या कहीं 2, आप समझ गए होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको जो सी की रिमूव करनी है तो आपको एक मार्क हम लगा देंगे। मुझे विंडोज़ की रिमूव करनी है तो मैंने यहाँ पे मार्क लगा दिया है, जिससे कि मैं बाद में मुझे कोई दूसरी की ना निकाल लूँ। सो मैंने सारी कीज कीबोर्ड की निकाल ली है। और यहाँ पे देखिए मैंने ये विंडोज़ की और ये बैक स्पेस की दोनों ये ढंग से वर्क नहीं करती। इसमें इसको भी मैं रिप्लेस करूँगा। तो इन दोनों की पे देखिए मैंने यहाँ पे मार्क लगा चुका दोनों की पर। और ये की है, हम इनको पहले इनको साफ करेंगे। तो इनको साफ करने के मैं अच्छा तरीका बताता हूँ। हम इनकी को साफ करने के लिए एक बाल्टी में सारी की डाल देंगे और शैम्पू की यूज करेंगे। आप शैम्पू आपको जो सा सही लगे आप वो सा शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ये शैम्पू यूज़ कर रहा हूँ क्लिनिप्लस का, पे बड़ा भी इसलिए। तो एक पूरी हम इसमें डाल देंगे। शैम्पू से होगा तो इसमें शाइनिंग अच्छी आएगी, जो कि शाइनिंग हो चुकी है। और इनको हम अच्छे वॉश करते हैं।
सारे की धोने के बाद एक तौलिया लेना और बिछा के की को धूप में सुखा देना। हम स्क्रू ड्राइवर यूज करेंगे और जितने भी इसके जो स्क्रू सब खोल देंगे। हमें सभी स्क्रू खोल चुके हैं और आराम से इसको लिफ्ट करेंगे। मैंने इसको ओपन कर दिया है और मैंने पहले इसमें ये फोम लगाया कि जो इसकी साउंड है साउंड कम हो जाए, तो इसका इफेक्टिव पड़ा। और ये हमारा ये कुछ ऐसा दिखता है बैक से। तो हमें जो की निकालनी है वो है, एक तो ये विंडोज की होगी हमारी, इसको भी हम यहाँ पे बैक से मार्क कर देते हैं। और एक ये होगी हमारी बैक स्पेस वाली की। इसको भी हम मार्क कर देते हैं। तो इसका प्रोसेस क्या होगा की को निकालने का, तो आप यहाँ पे ये देख सकते हो, यहाँ पे दो जॉइंट से जो शोल्डर रखे हैं, ये कीबोर्ड और की को अटैच रखते हैं। तो हम इनको पहले निकालना, इनको मैच करके ये शोल्डर है ये निकालना होगा। तो उसके बाद हम की को निकाल सकते हैं। आपको एक ऐसी ताकि पड़ेगी जिससे आप शोल्डर आराम से निकाल सको। तो शोल्डर निकल चुका है, तो हमें इसके यहाँ से प्रेस करना होगा। प्रेस करते ही ये बाहर आ गया, देखिए। फिर इसकी की भी आती है, वो यहाँ से इसको पकड़ के, यहाँ से इसको पकड़ के वो आपसे ट्रैक्टर से निकालते हैं। पर वो 500 तक कहते हैं, मैं या इतना क्यों बजट लगाना। तो हम देसी तरीका यूज़ करते हैं, बैक प्रेस कीजिए और की आराम से निकल जाएगी। तो दूसरी की पे निकालते हैं। सो हमने दोनों की निकाल ली है। तो पहले हम की पूरा साफ कर देते हैं। मैं कोई ये पुराना टूथपेस्ट यूज़ कर रहा हूँ। आपका पास कोई ब्रश हो स्पेशली जो क्लीनिंग के लिए यूज़ करते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमें जो न्यू कीज है हमें वो लगानी है। तो ये मेरे पास
तो कीज लगाते हैं बैक को फ्रंट से लगाएंगे, सॉरी। तो देखना जो पिन है ना ये हमेशा नीचे ही रहती है, ये पिन 2 पिन दिख रहे हैं, ये हमेशा नीचे से रहती है। देखिए 2 मोड़ में ये 2 पिन रही, अटैच करके एकदम प्रेस कर देना। और बैक से खाना ये पिन बाहर आ चुकी है, बाकी ये लग चुका है अच्छे तरीके से। और सेकंड वाला भी हम इसी तरीके से लगा देंगे, लग चुका है। और हमें बस अब कुछ ना, हमें इनको शोल्डर करना है। और पुरानी कीज है, आप का जो करना चेक कर सकते हैं। तो शोल्डर के लिए सबसे पहले हमें केमिकल लगा देते हैं। उसके बाद शोल्डर और आयन का यूज करके इनको अच्छे तरीके से ज्वाइन करते हैं। तो सेकंड वाला भी इसी तरीके से कर लेते हैं। ये लीजिए हो चुके हैं हमारा कीबोर्ड रेडी। कीबोर्ड को तो हमें एकदम पहले सील करने से पहले हर की को जो हमने की लगाई है उनको चेक करना पड़ेगा। तो हम लैपटॉप में चलते हैं और की को चेक करते हैं। और कीबोर्ड को टेस्ट कर जाते हैं तो आपको कोई भी इसकी ऑनलाइन वेबसाइट होती है इसकी कीबोर्ड टेस्ट वाली, तो आप वहाँ पे जाके कीबोर्ड टेस्ट कर सकते हैं। तो मैं भी एक वेबसाइट पे आके यहाँ पे कीबोर्ड टेस्ट करते हैं। तो हमारी जो विंडोज़ की थी, देखिए ये करिए एक बैक स्पेस की, देखिए आप इस पे सारी कीज चेक कर सकते हैं कि कौन सी की काम कर रही नहीं कर रही। तो मैं सभी की काम कर रही है। अब इसको वापस इसको जोड़ देते हैं। तो इसका ये रहा बेस, स्क्रू ड्राइवर यूज करके सभी लगा देते हैं। और हम जितनी भी अब कीज है वो लगा देते हैं। हमारी जितनी भी की है सब की सब सूखती है। और ये देखिए कितना साफ लग रही है कीज। कीज पे काफ़ी ज़्यादा साफ हो चुकी है और हम इनको सब लगा देते हैं। सो फाइनली दोस्तों हमारा कीबोर्ड एकदम रेडी हो चुका है। सभी कीज है जो एकदम सही वर्क रही है, देख सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक एंड
सब्सक्राइब कर जरूर जाना।